What the fuck यार? What the fuck? What the fuck is this? यासिर नहीं आया। उसके पिन नहीं आते यूजुअली। ये नूब है बहुत बड़ा। ये देखो ये पीटीसीएल का नुकसान है। वैसे ना कमाल हो गई कमाल। कमाल वैसे भाई न्यूजीलैंड के साथ मरवा दिया दूसरे मैच में भी। गुड। तो यासिर फॉलो कर लो। यासिर बोले हेलो क्या गेम यासिर में ही नहीं है। फॉलो यार यासिर यासिर हेलो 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 यासिर हेलो। हेलो हेलो। आज से मेरा एम है 5000 सब्सक्राइबर्स का। यार अब गाइस यासिर तो हिट मेरा द मजाक लाइक भी नहीं बटन है, एंड मैं कुछ कह भी सब्सक्राइब। नहीं सकता। यासिर को क्या कम है यार। कर दो जंप फिर यार, जॉर्ज पुल यार जाने दो। क्या है यार, ये क्यों नहीं आ रहे? चलो सुन तो ना आ रही पहन के लोरे फॉलो कर रहे। Sawadika. Happy now? वेरी आजकल और तो नहीं कोई बोल रहा आजकल कोई इंडियन आया है साथ। है कोई जो इंडियन हमारे स्क्वाड में है? मैं टीम पे गया हूँ ना, इसलिए मैं स्क्वाड गया हूँ। और कोई फायदा नहीं वैसे यार को ऐड करने का। इससे अच्छा कोई रैंडम अफगानिस्तानी आ जाए। आ गया यासिर, जॉर्ज पुल आ जा। कहाँ नहीं आया? आ गया है नहीं आया। वो आराम आराम से पैराशूट से उतर रहा हाँ और वो पानी में ही गिरेगा इंशाल्लाह। और है। ये हम जब तक कहाँ जा उसने रहे नीचे हैं? उतरना है तब तक वहां पे कोई ना कोई बोट होना है, उसने ठक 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 करके ऐसे मार देना है। हमारे ऊपर एक ही स्क्वाड है और वो लेफ्ट पे आ रहा है। मैं इधर जा रहा हूँ, ये मुझे वेयर हाउस अच्छे लग रहे हैं। वेरा उसमें बंदे नहीं है। एक थर्ड वाले वेरा उसमें बंदा उतरा है। तो मैं क्या करूँ, मैंने कार 98 पकड़ ली है, टेंशन नहीं लेनी तुम्हें। सेंटर वाले वेरा बंदा उसमें आ आ गया रहा वो। है, ये बोट है। सेंटर वाले ओके वेरा उसमें बंदा है। एवनीज अभी एक कैंप रही है इधर। ये सेंटर एक ही वाला था। गया ये एक ही था ये। एक और आ गया। और वो भी और गया। दूसरा भी गया। और जो ये दफा इतने बोट। तीन थे एक और होगा। रख दो इधर साइड पे। इधर पहले पहले में भरी है, एक कैंप ले लो। मिल गई है गन। मैं गया। बहुत जहाँ पे अच्छी। गया है जो बोट ने पावर देख कितनी की है। ब्रो, खाली हाथ बोट से पंगा नहीं लेते होते। नहीं, उस तीन बोट यू नो थे बोट इज बेंचो। समटाइम्स डेडली। यहाँ पे एक बंदा अभी भी रहता है। और मुझे लगा से भी नोक होने लगा, नहीं। बट से भी ने एक बंदा मार दिया। ये बड़ा पक्का है। आपके भाई ने वेक्टर से भड़का दिया इसको। चौथा मेरा नहीं ख्याल आया था। तीन ही थे ये कि चौथा भी था? तो पता नहीं, पता नहीं ब्रो, पता नहीं। पर रहने दो इसको इधर ही फिर। सप्रेसर एयर है मेरे पास। ओके। और ये हमारा रखता हूँ। चौथा बोट।
कहाँ गया वो? I got supplies. उसको मारने का समय आ गया है। ये एक बंदा है अभी। यार ये मैंने 3 ही देखे थे, हो सकता है चौथा भी हो। और वो मर गया। क्रस्टा रशान। फिर 3 ही हो गए। हम्म, इतनी देर में तो भाई बचा ही लेता है कोई ना। मेरे पास नहीं 2 एक्स्ट्रा AR के पैसे रहे। M4 चाहिए किसी को तो बढ़िया विदाउट I have बुलेट्स। supplies. Wait, never mind. मैं आ गया। तो मेरे से बैरल पकड़ लेना, मुझे बुलेट्स भी दे दे। दे दो। आ जाओ। ये नीचे आओ। ये इधर आ जाओ। मैंने M4 सामान और गोलियों के साथ गिरा दिए। बहुत अच्छे है भाई। ये भी सप्रेसर भी पकड़ो, ये भी पकड़ो, ये भी पकड़ो। और चाहिए? नहीं बहुत है। ये लो। क्या? ये कुछ नहीं M4 का स्टॉक पड़ा है इधर। पकड़ ले। मेरे पास हीलिंग के लिए कुछ नहीं है सिवाय एक अदद किट के। यासिर, मिनी 14 पड़ी है इधर। I got अरे supplies. यार मिनी 14 ही सही फिर। स्नाइपर कंपेंसेटर देना अगर किसी को मिले तो। I got यूएमपी नहीं मिली किसी supplies. को? बात करते यार, बात करते। 4x चाहिए किसी को? हाँ जी चाहिए। मुझे चाहिए। तो आज बस 150 बंदा रह गया। यार क्या, तभी तू क्लासिक में ना किया कर, उसे उसमें कर ले, क्विक मैच में। यार ओ स्कोप दे, मैं इसको ये मारता हूँ। सही बंदा। हाँ स्कोप स्कोप दे, नहीं मैं है मेरे मारता हूँ। पास, नहीं है घास में है सामने। आगे पा। इतनी जल्दी कैसे आ सकता है? ये देखा बोट है ये। नहीं नहीं, ये बोट है। टाइम सामने कहीं पे लेटा हुआ है। पैसा दिया। वो पीछे गाड़ी भी घूम रही है। ये फिर टीम है पूरी। Enemies ahead. यहाँ से गाड़ी आ रही है कहाँ से? सामने जो से। जो पुल से इसकी माँ किसी ने आने दो गाड़ी को। वेयर हाउस में रुक। नहीं इनकी गाड़ी चल रही है अभी भी। मैं वेयर हाउस जा रहा हूँ। पहुंचो यहाँ से पहुंचो। भी? नहीं ये बोट था। अब वेयर हाउस में ही है गाड़ी, बंदे भी इधर ही हैं। ओके मैं आया, वेट। सामने कहीं बैठा है, पता नहीं किधर बैठा, नजर नहीं आ रहा। सब्र करना, भिड़ना ना किसी के साथ बिल्लियों की तरह। आ रहा हूँ मैं। चलना। अंदर ही है। पीछे और ये ऐसे मुझे भी। अन्ना किसने किया है? ओ यूएमपी लेके आया ये तो। बहुत अच्छे। एक बाइट से ना है अब वो वाला। बाहर आया एक बंदा। पीछे रह से भी, अभी ना निकल। सभी लोग ना पीछे दो हैं। दो हो रहे थे यार, मारो मैं बंदे यार, ये मेरा लो मार दिया। गिरा दिया। एक रेड कंटेनर के पीछे है और एक ये सामने
आउटपोस्ट के पीछे है। एक एक नो किधर है? आउटपोस्ट के पीछे वाला नो का कंटेनर्स के अंदर है कहीं पे अब। वो नहीं, उसने स्मोक किया तो उधर ही है, और वो आगे नहीं आएगा। लेफ्ट से आ रहा है कंटेनर के ऊपर। गुड। ये भी ये नो भी हुआ है। नोकू है। हाँ तो एक इनका वहीं पे है ना घास में। हाँ हाँ। वो देख साला अब मारने लगा है। उसका नूक। साबुन स्लो है। ये भी नोक हुआ है। ये क्या हो रहा है बहन चोद? M4 पड़ी है अंदर। इनमें से यूएमपी कौन चला रहा था? कैसे पहन के मैंने यार का। अंदर वाला। थ्री नो एक्स आई चाहिए। नीड कंपनसेटर। कंपनसेटर 2x ना उठाना, लड़ाई हो जाएगी। नहीं उठा सकती, ये एक्सटेंडेड भी है। 4x चाहिए किसी को? मुझे एक 8x चाहिए। बस एक से है। मेरे पास 4 है। वर्टिकल पड़ी है इधर दाई में एक। है मेरे पास। वाइट सिक्स एमओ। सिक्स ले ले यार, तूने एट क्या करना है। मेरे पास नहीं है, तो साजी होता मैं दे देता। मैं यही कह रहा हूँ, तो सिक्स ले लेना मेरे से। दे दो 6, 6 दे दो। हाँ ये ले। अपन ने मिनी पे लगाना है। 4 भी गिरा रहा हूँ एक। यार वाइट एमओ नहीं है किसी के बैठ। पास और? चलो चलाना चलो, विल जरा पावर एक जा रही मिनट। है। बहुत कम है। यार ये बहन चोद सारे नोक ही जा रहे थे, हैरत की बात है। उस्ताद मेरे ऊपर नेड आपने किया था? मॉइस का नेट था। हाँ मैंने उधर नेट किया था, उतनी देर में तो ऊपर पहुंच गया। गाड़ी देखना कहीं और हुई तो। पूरी सड़क पे गाड़ी नहीं है बहन चोद। उतर जाए यहाँ पे, ना जाए इस तरह। वो आगे बाइक खड़ी है। और ये पिछले घर में देखो, देखिए किसी ने पिछले स्क्वाड हाउस में। नहीं थी, नहीं थी। आप चलो, ये बाइक लेके मैं देखता हूँ, वो आगे खड़ी है। मैं आ रहा हूँ लेके। यार ये सड़क के सेंटर में खड़े होकर कौन गाड़ी बदलता है? और ये गाड़ी किसी ने बदली थी? इस गाड़ी की पावर तेरी कैसे नहीं चेंज है। हुई है? पावर कम है और इसके। हाँ ये लेफ्ट पे नीचे बदली है गराज मैंने। हाँ में, तो लेफ्ट पे नीचे गराज में तेल खड़ी भी कर थी, दिया। लेफ्ट करो। है। नहीं नहीं, बाहर भी है एक वो खड़ी है। इसकी पावर भी कम है, ये किसी ने बदली हुई है। बहन जो तेल जाया करा दिया। एक बार दिया सब वो। नाइस गुड।
यार जीप पकड़ो वो लेफ्ट से यार, इसमें ना जाओ प्लीज। वो आगे देख रही हो, उसका नाम यूएज है, जाहिल औरत यूएई कहते कहते हैं। हैं उसको। यूएई नहीं होता। यूएस यार जो भी है यार, जीप नहीं है ये यार। खुद ही माँ की मैं तुम्हारी बुंड मार दूंगा, ठीक है ना? बकवास जी नहीं से करनी हम मेरे जी आगे भी तुमने। कहते हैं। डल्ले और गंदा इंसान तेरा तो नोटो। मुंह ही पाटी फुद्दी जैसा, तूने क्या कर लेना यार। अरे ये वाह, हाँ, शामा कांडू कहाँ पे है? क्या कम देख रहा। उसको क्या समझ जा। दाइम कह रहा है समझ जा। नो रिस्पॉन्स। उसको आवाज ही नहीं गई। ओए दाइम कह रहा है समझ जा। क्या कह रहा है? ओके ज्यादा आ रहा है, पीछे मुड़ो यार, ड्रॉप करके जाएगा वो। ब्रो मुझे नहीं पता। प्लीज ब्लडी टर्न द कार। ब्रो मैं बंदे मारे। यार जो ड्रॉप पे आते हैं ना लोग। हाँ, हाँ ना, इधर क्या हो गया? वो इधर देखो इधर राइट पे, चुप देखो वो गिराया ही सामने, नहीं अभी उसने अभी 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 तक। गिराएगा। अभी हम जाएंगे उसके नीचे तो वो गिरा के जाएगा ना। तेल ही नहीं है अपने भी वो यार, वो उसने कहाँ गिराया। ओए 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 ओए। 20 पे गाड़ी चेंज करो, गाड़ी चेंज करो, 20 पे गिराया है। जो कैसे कितनी जल्दी ड्राइविंग सीट पे बैठ नहीं है ना होता। ये प्रो प्लेयर्स के ट्रिक्स होते हैं सर जी। ऐसी ऐसी हमारी चूत। यार अगला सीजन फिर किसमें खेलना है? एशिया ही ना? भाई मिडिल ईस्ट। नहीं उस्ताद, मिडल ईस्ट नहीं खेला। यार उसमें वाईफाई डाटा दोनों पे पिंग आते हैं। उसमें बोर्ड नहीं अब आते क्या हैं। उस्ताद चाहिए। वो नहीं खेलना, मैं जो बोतल का सर्वर है। लो अब सारे इंडियन वही कह रहे हैं। तो हम इंडियन पाकिस्तानी है लॉबी ना। आएगी, हम लोग को मारेंगे, मजा आएगा। क्या फिर जल्दी हेलमेट बैठो छूट गया जल्दी गेम में बैठो खोलो। जल्दी बैठो। और हेलमेट भी इस बार से चुका गया क्योंकि मैं पहले तो पाया उसकी। ग्रोजा पड़ी हुई थी अंदर में जो। ग्रोजा नहीं उठाई किसी रोजा ने। बड़ी बहन छोड़। कंपनसेटर है यार, होता मैंने उठा लेनी थी। कंपनसेटर प्रेशर आया था मेरे मेरे पास, से ले मैंने ली गिरा दिया प्रेशर। था। किधर है ड्रॉप, मेरे किधर से है ले ली ड्रॉप, यार, तो किधर है प्रेशर है ड्रॉप। क्या। उठाओ ग्रोजा, जगह मुझे दे दो। नहीं तो यहाँ से कोई जाएगा नहीं। मैं चुक रहा हूँ। मुझे ये मैं सप्रेसर फेंक दूँ वो डीपी की। ओ नो सप्रेसर सॉरी। मेरे से ले ली, मुझे कंपनसेटर दे दी। ओए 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 ओए। आओ बंदे मारे। 30 बंदे बने आता जाने किथे ने। ले यार स्कूले ले। इसमें होने ऐसे भी बंदे मुझे लग रहा है। मैं वीडियो एक देख रहा हूँ, उसमें ऐसे ही ना बंदा जैसे जैसे रात का रेडिएट दुकान में ओए गया किट था। पकड़ने दे, किट पकड़ने दे। मुझे एनर्जी ड्रिंक। इधर आज प्रेशर ले ले, कंपनसेटर दे दे। है ही नहीं कंपनसेटर, ही तो मैं कह रहा था मुझे दे दो। और ये पकड़ ले प्रेशर, I got ग्रोजा पे supplies. प्रेशर Wait, लगाना है। तूने never पी तो नहीं mind. हुई है? ओ भाई मैं ओए उसके लिए मांग रहा था M4 के लिए, क्योंकि फिर स्प्रे के लिए M4 पर डीपी पकड़ लेता। चलो बहन जो ये बैठा ही नहीं है। यार वो गोलियां कौन नजर नहीं आ बैठा? गई यार किसी। बदतमीजी है। उस्ताद तेरी गाड़ी गाड़ी ग्लिच को है, क्या हो पीछे हो गया। जाओ। से भी गाड़ी चला, उस्ताद के लिए ग्लिच है। कुत्ते ओ भी। और ये उस्ताद रगड़े खाता किधर पहुंची जा बंदे रहा है। तो बंदे बंदे बैठो बंदे बैठो सामने बैठो। करो भाई चलो। दूर हैं घरों ऊपर में, नहीं है, लेन घरों वाले में में। ये ओए घरों में ओ पा रही है। वो ऊपर है ये एक।
पार ओए ये नहीं इस रही। ब्रिज पे ही है कुत्ते के बच्चे। मैं इधर ही रोक रहा हूँ। ओके वो ऊपर बंदा है, कहाँ ठीक रोक है। रहा है? लेटा है। मैं पहले किट लगा लूँ जरा। साले ने मेरे सर पे दिया MK14। एसकेएस थी शायद। SKC हाँ। खुला छोड़ दे इसको, मारी ना मारी ना। पड़ी इसको। ये मेरा ही था। ओए रुक जा, मर जा। और मैंने लेवल 3 का हेलमेट फिट पहन लिया है। उठा ले एटेक्स। ये वे के पास नहीं है। ओके मुंह भाई, मुझे कंपनसेटर चाहिए यार। कहीं कहीं और भी फाइट हो रही थी। नहीं हम भी चला रहे थे। ओहो, कहीं और से भी गोलियां पर। एटेक्स चाहिए किसी को? मोहित नहीं, भाई को दो। मोहित भाई इधर आ रहा हूँ इधर। अगर आप मुझे कंपनसेटर दे सको तो मैं आपको कंपनसेटर दे सकता हूँ। यार जिस डब्बे से मैंने उठाया उस डब्बे में 2 भरे थे क्या? जो कोई कंपनसेटर। कंपनसेटर नहीं है यार। ये एक स्नाइपर का दे के ना यार का ले लिया जाए। चलो चलें इधर से। यार हमने 4 बंदे तो मारे वैसे हैं। एमके कोई चला रहा है? एमके तो कोई नहीं नहीं चला रहा। SKC। हमने 4 बंदे मारे हैं, ये 10 बंदे कम कैसे हो गए हम? कर यही है। गाड़ी आई। गाड़ी जा रही है। रात ही में। गंदा फोन। गांडू पहले मैच में अगर किसी में अच्छा खेल रहे थे तो एरर आ गया। नहीं वो मतलब वो वीडियो को मतलब मैंने एक्सट्रीम हाई क्वालिटी की वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर दी थी, तो वो मेरे ख्याल से जो है ना वो उसकी फाइल की लिमिट पूरी हो गई है। 5 मिनट हो गई है, 10 मिनट हो गई। मैंने दोबारा वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है। अब अगले मैच में हम वीडियो क्वालिटी लो करेंगे। मतलब 3 क्वालिटीज़ थी जिसमें से स्टैंडर्ड जो है वो 30 की थी, और एक चौथी वाली एक एक्स्ट्रा वाली थी, मैंने वो की थी सिलेक्ट। जी गाड़ी सामने को आग गाड़ी लगी दिख हुई रही है, है। मैं रोको इधर रोको बैठा रोको हूँ। रोको रोको। अबे आगे जाने थे चलो बैठो फिर। ब्रो, आगे जाने थे यार। बंदे तो देख रहे थे किधर है। ओ ओ ओ इधर ही कहीं सॉरी। घाट में देखा, वो लेते हैं घर के पास ही लेते हैं। एक डासिया भी आई है। ओए इसका मेरे पे एम कैसे आया है? मैं तो पत्थर के पीछे था। यार ये मेरे किल था बहन। वो मुझे मारा कहाँ से है उसने, मुझे ये नहीं समझ आई। यार ये चारों किल मेरे थे, मेरे 10 किल होने चाहिए। मुझे मिल नहीं रहा अभी कि कारने रेट पड़ी है तुम इधर। दोनों को भी नहीं मिल रहे, तो मिल किसको रहे हैं कि? इधर M24 पड़ी है। दो यार हम तो सब कैसे किधर थी? किधर हम तो? इस वाले में। I got supplies. गांडू ओपन में ना रुको, मैं 11 बंदे भी नहीं है। यार हम तो की लोडिंग बड़ी लेट है। नेट लगाओ ना उसको, स्टैंडर्ड कंट्रोल करो। कंपनसेटर पड़े हैं 2-2 M4 के लिए। कैश कर दो। ओ यार सारे इन दो घरों में रोक रहा हूँ मैं। इधर से बंदा पड़ी है। ओ से बी फायरिंग। की पावर देखो। चोर वो ऊपर है। इस घर में है। नेट है, दो तो नेट है। यार मैं शिट। गाड़ी के इस तरफ था।
पकड़ो से भी हो। अजीब बदतमीजी है, पीछे हो जाना यहाँ से। जो दिन के नेट बड़े पक्के यहाँ हैं। से आगे चले जाओ, राइट साइड पे ब्रोकन वॉल के ना आगे चले जाओ उस तरफ। ओ fuck यार। एक सेकंड। यार बाद में कर ली, इतना टाइम नहीं है, वो रश कर रहे हैं। मेरे हाथ में स्मोक है, अगर कोई आ गया रश करने तो हो गए हम। मेरा बंदा गन ही नहीं पकड़ रहा, क्या बकवास है यार। दाइन बाकी कहाँ है? मर गए हैं। एक एक ब्रोकन वॉल के इस तरफ भी था, उसको किसने मारा है? मैंने यार मैं इधर दो रीस्टार्ट थे, करके आ मैंने रहा हूँ। इधर दोनों को मार दिया और है। एक राइट साइड पे ब्रोकन डायरेक्ट वॉल के किल हुए पीछे था। हैं। वो फिर घूम के आया, इसको रिवाइव करने हैं। ओके, कोई भी नहीं है। और हम आउट ऑफ सर्कल हैं, जिसको जो चाहिए, मुझे हेलमेट चाहिए एक, वो मैं ले लूँ फिर निकले यहाँ से। कहाँ पे मारे हैं हम? ये Enemies ahead! यार उस्ताद रीस्टार्ट देख इधर करने गया है। यार तो नहीं चल रही थी गेम। पंद्रह सेकंड है, हम तब चले जाएंगे अपना। इधर देखना पड़ेगा। और किट लगाने दो उसको, किट लगाओ, किट नहीं लगती। जोन चल पड़ा है। बैंडेज ही लगा लो भैया। उसको आवाज ही नहीं जा रही है। साथ किट लगाओ इधर। लगा लिया उसने, चला बैठ, चले आगे घर में। एक मिनट नहीं लगी लगता है। उस्ताद क्या कर रहा है? नहीं नहीं, उसे किट नहीं लगी थी, वो दोबारा लगा रहा है। गाड़ी में नहीं जाना चाहिए। ओए अभी उतर जा। उस्ताद पहले जोन में तो नहीं दिया करो यार, इस तरह ही चला देता है यार ये बेवकूफ। लाइन में है कहाँ पे जरा बताइए। मुझे नहीं पता, मैं तो जा रहा हूँ आगे, एकदम उस्ताद ने गोलियां चला दी हैं। वो रहा ड्रॉप के पीछे। यार ये उस्ताद को देख यार, हम गाड़ी में बैठे हुए हैं, एकदम स्प्रे शुरू कर दिए हैं। भाई उसके पास 4x था और उसके पास और वो स्प्रे बड़े पक्के दे रहा है। ये लेवल है से भी, ये दो के हैं मेरे हाल में। शिट यार। वो सामने उस्ताद बंदा। से भी हाँ मैंने देखा है इसको। ये नहीं आ
किधर मार रहा है खोटी के ओ पीछे। फिटे मुंह यार, मुझे लगा वो दिया वो। वो मोली आई बचेगा। नेट नहीं जाता से भी तेरा उधर। जाएगा पर मुझे उसके लिए भी ये यार ये बहुत रमदा है गश्ती का बच्चा। आगे गया नहीं। ना कर ऐसे। बट 1v2 हो ठीक है गया। वो एक रह गया उस्ताद को मार्क दे दे। Enemies ahead! से भी वो लेट के लेफ्ट राइट हुआ हो ना तेरी चोट देगा। कहाँ गया था?